फिर आ गया और ये वो कुर्बानी है जिसको रब तला ने अजीम करार दिया कि ये अजीम है क्योंकि हज़रत अलैहि आलाम अकेले नहीं थे आपकी पेशानी में नूर महमदी था ये दो दो कुर्बानियां थी कि हज़रत हज़रत अलैहि आ सलातम के माथे पर नूर महमद ही था हजूर पाक सलात वाम आप भी थे तो ये िब अजीम करार पाए और जो भी मुसलमान कुर्बानी करता है तो उसकी बहुत बड़ी फजीलत है और जो बंदा कुर्बानी की इस्तात रखने के बावजूद भी कुर्बानी ना करे तो आका करीम सलात सलाम ने फरमाया कि वो बंदा हमारी ईदगाह की तरफ ना आए कितना बड़ी वईद है हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है कि जो इस्तात रखता हो साहिब निसाब हो फिर भी कुर्बानी ना करे वो हमारी ईद के करीब ना आए और जो बंदा इस सतात भी ना रखता हो लेकिन दिल में जज्बा हो कि मैंने कुर्बानी करनी है तो पैसे ले दे के कर लेते हैं जैसे हम शादियों पे ख़र्चा करते हैं अब साहिब निसाब जो है साढ़े सात तोले सोना और साढ़े बावन तोला चांदी ये निसाब है जिसके पास इसकी मालियत हो या ये चीज़ अपने वजूद में मौजूद हो तो उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है वो हर साल अदा करेगा और यहाँ पर हज़रत जी कुर्बानी तो किसने करनी यहाँ पर तो हम ज़कात ही खा के बैठे हुए हम तो ज़कात भी नहीं अदा करते तो अगर किसी के पास ज़कात का निसाब भी नहीं है अगर फिर भी वो कुर्बानी करे तो ये उसके लिए बहुत बहुत अच्छी बात है और है इसमें बहुत ज़्यादा ये ना देखें कि हज़रत मैं साहिब निसाब हूँ या मेरे पास पैसे हैं तो मैं करूँ शादी में भी तो हम खर्चा करते कितना खर्चा कर जाते हैं साहिब निसाब तो नहीं देखा जाता वहाँ पर पाँच छः लाख का खर्चा अमूमन छोटी सी छोटी शादी जो एक गरीब बंदा कर रहा होता है कहते है जी हज़रत बस बड़ी मुश्किल से शादी की है वो मुश्किल वाली शादी भी पाँच से छः लाख में हो रही है आज जिसमें हमने फजूलियात को शादी के अंदर फर्ज़ कर दिया कि ये हमने करनी करनी है तो वो मुश्किल वाली शादी भी तीन से चार लाख की हो रही है अरे ये वो बंदा कर रहा है जो कहता है कि हज़रत साहब गरीब हैं मारे गए हैं हाथ बहुत तंग है शादी पे इतना खर्चा हो सकता है लेकिन जब कुर्बानी की बारी आए जब रब ताला के रास्ते में देने की बारी आए फिर हम देखते हैं कि क्या हमारे ऊपर ये चीज़ लाजिम है हम ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते तो जब सुन्नत अदा करने लगा था ये भी सुन्नत है वो भी सुन्नत है जब एक निकाह की सुन्नत अदा करने लगा था वहाँ पर तो तूने नहीं पूछा कि हज़रत साहब क्या मैं ये खर्चा कर सकता हूँ क्या ये मेरे लिए जायज़ है वहाँ पर हम ये कहते हैं कि बच्चा है एक बार ही शादी होनी है कौन सा बार बार होगी मेरे सारे अरमान हैं वो मैंने पूरे करने हैं तो भाई यहाँ पर भी तो रखना कि साल में एक बार कुर्बानी आती है पत्नी अगले साल हमें नसीब होती भी है कि नहीं तो हज़रत साहब निसाब का नहीं मैंने पूछना मैंने सारे अरमान पूरे करने के ये हमारे नबी की और हमारे जद्द अमजद जो हमारे रूहानी बाप है हज़रत इब्राहीम अ सलाम की सुन्नत है मैंने निसाब नहीं देखना मैंने अपने अरमान पूरे करने के ये भी तो हम कर सकते हैं और जो बंदा कुर्बानी करता है उसका वो जानवर जो उसने ज़िबा किया रब तला के रास्ते में कयामत वाले दिन पुल से रात पर वो सवारी का फ़ायदा देगा वो पुल से रात से वो जानवर जो उसने िबा किया था वो पुल से रात के ऊपर से उसको अपने ऊपर बैठा के पुल से रात से उसको गुजरवाएगा और जो भी बंदा कुर्बानी करता गया एक एक बाल के सद के रब तला नेकिया तः फरमाता है एक गुना मुआ फरमाता है और एक दर्जा बुलंद फरमाता है और फिर ये भी तो है ना मन जाबिल हसन फल शुरेगा कि जो एक भी रब तला के रास्ते में खर्च करेगा रब तला उसी की मिसल दस गुना ज़्यादा अता फरमाएगा दुनिया में और आखरत में सत्तर गुना ज़्यादा ये भी तो सवाब देखें ना ये भी तो अजर देखें कि कुर्बानी करने की कितना बड़ी फजीलत है रब तला ने दिया तो बड़े खुश हुए कि रब तला की बड़ी करम नवाजी है कि एक एक दिन में मैं लाखों के लाख कमा रहा हूँ और जब देने की बारिया तो हजरत जी फिर सांप सूख जाते हैं फिर जैसे रब ताला ने दिया वैसे रब के रास्ते में खर्च करें कि मेरे रब ने मुझे इतना नवाजा है ये सब कुछ दिया हुआ भी तो उसी का है वो ना देता हमारा जोर था कुछ जोर नहीं था हमारा ये रब का दिया हुआ है अगर रब ताला के नाम पर देने की बारी आई है तो उसी तरह दो जिस तरह रब ने दिया रब ने तो नहीं कुछ देखा ना तू नाफरमानी पे नाफरमानी करता रहा लेकिन रब तला तुझे नवाजता गया है और जब रब के नाम पे देने की बारी आ जाए तो फिर हम मंडी में जाके वो वाला जानवर ढूंढेंगे जो सबसे सस्ता हो ऐब हो तो फिर हम मसला पूछेंगे कि क्या हज़रत साहब ये कुर्बानी पे चल जाएगा और कोशिश ये होती है कि कोई रास्ता मिल जाए कि ये जानवर जायज़ हो जाए और हम कुर्बानी करके अपने फ़र्ज से जो है ना जान छुड़वा लें सिर्फ़ जान छुड़वाने वाली बात होती है और बड़ी सारी चीज़ें हमने अपने ऊपर एवं फर्ज कर लिया है जानवर कुर्बानी का लेके उसको पूरे मोहल्ले में घुमाना है और लोगों को बताना है फिर पूछना है कि हाँ भी बता तू तू कुर्बानी कर रहा है तूने जानवर कितने का लिया मैंने इतने का लिया तेरा जानवर कौन सा है किस तरह का यार ये सारी चीज़ें एक साइड पे रखें सिर्फ ये देखें कि हम कुर्बानी कर किसके लिए रहे हैं